نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے پچھلی دو نشستوں میں ہم نے یہ بات عرض کی تھی برصغیر پاک و ہند کے اندر جن علماء کی وجہ سے اسلام کی شمع روشن ہوئی تو اسلام دشمنوں نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ برصغیر پاک و ہند کے اندر جن علماء کی وجہ سے اسلام کی شمع روشن ہوئی ان سے عوام اور امت مسلمہ کو بدزن کیا جائے اس کے لیے انہوں نے مختلف حربے استعمال کیے اعلی کار تیار کیے جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہوں نے سر توڑ کوشش کی کہ ان حضرات کو گستاخ ثابت کیا جائے اسی سلسلے کی ایک کڑی جہلم کے اندر ایک موصوف مرزا محمد علی جو اپنے لیکچر کے اندر اکثر علماء اور بزرگان دین کے خلاف بدزبانی کرتا ہے اس نے ایک پمفلٹ لکھا اندھا دھند پیروی کا انجام اور اپنا ایک لیکچر ریکارڈ کروایا مسئلہ نمبر 71 بی کے نام سے اس میں اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ الیاذ باللہ الیاذ باللہ انڈیا اور پاکستان کے علماء نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں اور اللہ رب العزت کی شان میں گستاخیاں کی ہیں اس میں اس نے سب سے پہلے مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب رحمہ اللہ تعالی کی ایک عبارت پیش کی ہے جس کو حضرت شیخ زکریہ صاحب رحمہ اللہ تعالی نے فضائل صدقات کے صفحہ نمبر 558 پر نقل کیا ہے تو ہم نے یہ پچھلے نشستوں میں یہ بات عرض کی تھی کہ ہم انشاءاللہ تعالی تین نشستوں میں اس کی وضاحت کریں گے نمبر ایک سب سے پہلے یہ بتلائیں گے کہ یہود یہ کتمان حق کیسے کرتے تھے اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں یہود کی ایک بیماری کا ذکر کیا تھا کہ یہود یہ حق بات کو چھپا لیتے تھے اس پر ہم نے پہلے نشست میں احادیث بھی پیش کی تھی اور اس میں ہم نے یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ مسئلہ آپ کے سامنے رکھا تھا کہ ان کے کاروائی کرنے کا طریقہ کار یا ان کا واردات کرنے کا طریقہ کار کیسے ہوتا تھا قرآن نے اس کو ان الفاظ میں بیان کیا کہ یحرفونہ وہ اللہ کے کلام میں تبدیلی کر دیتے تھے نمبر دو فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم کہ کتاب میں اپنی طرف سے باتیں ایڈ کرتے تھے نمبر تین جیسے سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بخاری کے حوالہ سے میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی کہ یہودی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ پوچھنے کے لیے آئے کہ اگر ایک مرد اور زنا کر لیں تو اس کا کیا حکم ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ما تجدون فی التورات فی شان الرجم تمہاری تورات میں رجم کے متعلق کیا احکامات ہیں تو وہ صاف چھپا گئے تورات کو سامنے کھولا اور پھر بھی اس جگہ پر ہاتھ رکھ لیا یہ تفصیل کے ساتھ بات عرض کر چکا ہوں
फिर कुरान करीम ने एक और तरीका उनका बयान किया था, इन मिनहुम लफरीकन यलबून अलसिनतहुम बिल किताब लितहसबूहु मिनल किताब। वो जुबानों को मोड़ कर पढ़ते थे ताकि लोग ये समझें कि जो हम पढ़ रहे हैं ये किताब के अंदर लिखा हुआ है, हालांकि वमा हुआ मिनल किताब वो किताब में नहीं होता था। और वह यकूलून हुआ मिन इंदिल्ला, वो कहते थे ये अल्लाह की तरफ से है, हालांकि अल्लाह की तरफ से नहीं होता था। वयकूलून अलल्लाहिल कज़िब वहुम यालमून, और वो जान बूझ कर अल्लाह रब्बुल इज्जत पर झूठ बोलते थे। तो ये कुरान ने उनका तरीका वारदात बयान किया था, ये तो उनके पढ़े लिखे लोगों का था, और अनपढ़ लोगों का मिनहुम उम्मीयून ला यालमून अलकिताब इल्ला अमानिय्य व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, कि उनके जो अनपढ़ थे वो अपने बड़ों पर यकीन करते हुए कहते कि हमारे बड़े उसे ही कह रहे हैं, किताब को देखने की नौबत नहीं आती थी। तो हमने पहले दर्स में ये बात अर्ज की थी, बेआईनी ही यही तरीका वारदात इसका भी है, जो जो बीमारियां यहूद के अंदर पाई जाती थी बेआईनी ही वही बीमारियां इसके अंदर पाई जाती है। जो तरीका वारदात यहूद का था बेआईनी ही वही तरीका वारदात इसका भी है। जो उनके अनपढ़ लोग कहते थे इसके चेले भी साफ गलती तस्लीम कर लेने के बाद भी गलती मानने के लिए तैयार नहीं होते। तो दूसरी नशिस्त में हमने ये बात अर्ज की थी कि इसने दो गलत अकीदे मौलाना रशीद अहमद गंगोई साहब रहमतुल्लाह तआला की तरफ मंसूब किए थे। एक ये कि इस इबारत का मतलब यह है कि हम औसत का अकीदा जो हिंदुओं वाला अकीदा था कि हर चीज खुदा है, हमने इसका तफसीली जवाब दे दिया था, आसार एहसान के हवाले भी पेश किए थे कि हिंदुओं का जो अकीदा है हम औसत का अकीदा कि हर चीज खुदा है, ये तो हमारे नज़दीक भी कुफर है, हम इसको कुफर समझते हैं, और गंगोई साहब रहमतुल्लाह तआला की इबारत का ये मतलब भी नहीं है। और दूसरा अकीदा जो उसने गलत अकीदा मंसूब किया था कि हज़रत गंगोई साहब रहमतुल्लाह तआला ये कह रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मुखातब करके कि तेरे और मेरे दरमियान फर्क है ही नहीं। हमने कहा था कि बंदे और खालिक में दो ही चीजें हो सकती हैं कि बंदा या तो ज़ात में अल्लाह की तरह हो या सिफात में, तो बंदा न ज़ात में अल्लाह की तरह हो सकता है न सिफात में अल्लाह की तरह हो सकता है। अगर किसी का यह अकीदा हो कि मेरे और अल्लाह के दरमियान फर्क है ही नहीं, यानी न ज़ात में फर्क है और न सिफात में, तो ऐसा अकीदा भी कुफ्रिया है और हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला की इबारत का यह मतलब ही नहीं है। जो इसने खुद साख्ता अकीदा निकाल कर हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला की तरफ मंसूब कर दिया। तो असल हकीकत क्या है, हमने कहा था इंशाअल्लाह तआला तीसरी नशिस्त में ये बात अर्ज करेंगे कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली का दजल क्या है और असल हकायक क्या है। आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह ताला ये बात अर्ज करनी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे हक बात कहने की, आपको हक बात सुनने की, हम सबको हक बात समझने की तौफीक नसीब फरमाए और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए। असल बात तो यह है कि ये जनाब यहूदियों की तरह असल बात ही छुपा गए हैं। असल में मौलाना रशीद अहमद गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला ये मुरीद हैं हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब रहिमहुल्लाह ताला के। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब रहिमहुल्लाह ताला ने हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला को खत लिखा। उस खत में हजरत ने हालात पूछे, आपके हालात क्या हैं, तो उसी खत का आखिरी हिस्सा इसने काटा और उसने कहा कि हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला अल्लाह को मुखातब करके कह रहे हैं कि झूठा हूं, कुछ नहीं हूं, तेरा ही जिल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूं, कुछ नहीं हूं, जो मैं हूं वो तू है, और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है। ये इबारत इसने अपनी वीडियो में पढ़ी है इन्हीं अल्फाज के साथ, और ये इबारत इसके पंफलेट अंधाधुंध पैरवी का अंजाम उसके अंदर भी लिखी हुई है, पहला उलमा का नजरिया उसके तहत। अब हम आपको असल हकायक से आगाह करते हैं। तो यह असल एक खत था जिसका इब्तदाई हिस्सा जनाब रबड़ी समझ के, रबड़ी दूध समझ के गालबन पी गए हैं, या इसे वो मिठाई समझ कर या शरीनी समझ कर खा गए हैं। तो हजरत ज़करिया साहब रहिमहुल्लाह ताला जो शेख़ुल हदीस थे, उनकी ये किताब है फ़वाइल सदकात। इस किताब के सफ़ा नंबर 558 पर यह इबारत है और सफ़ा 57 से ये मकतूब शुरू होता है। मैं मकतूब के चंद इक्तबासात आपके सामने रख दूंगा, फिर उसका माना और खुलासा भी आपके सामने रख लूंगा,
फिर आखिर में इसने जो कार्रवाई डाली है वो आपके सामने रखूंगा कि इसने कार्रवाई क्या डाली है। खत के अल्फाज ये हैं, हजरत गंगोई साहब कहते हैं कि हजूर ने जो बंदा नालायक के हालात से इस्तिफसार फरमाया है, मेरे मावाए दारेन इस नाकिस के क्या हालात और किस दर्जा की कोई खूबी है जो आफ्ताब कमालात के रूबरू अर्ज करूं, बाखुदा सख्त शर्मिंदा हूं, कुछ नहीं हूं। ये आजजी के इंतहा है, आजजी की इंतहा है। अपने शेख को कहते हैं कि आपके सामने मैं क्या अपने आमाल गिनवाऊं, क्या क्या अमल है। कहा कि ऐसे ही है जैसे सूरज को चराग दिखलाना, बाखुदा सख्त शर्मिंदा हूं, कुछ नहीं हूं। फिर आगे एक लाइन छोड़ के आए कहते हैं कि मुर्शिद मन, इल्मे जाहिरी का तो यह हाल है कि आपकी खिदमत से दूर हुए गालबन अरसा 7 साल से कुछ ज्यादा हुए। इस साल तक 200 से चंद अदद ज्यादा आदमी सनत हदीस हासिल करके गए। अक्सर इनमें से वो हैं कि इन्होंने दर्स जारी किया और सुन्नत के अहिया में सरगर्म हुए और अशात दीन उनसे हुई। इस शर्फ से ज्यादा कोई शर्फ नहीं, अगर कबूल हो जावे तो। फिर आगे चल के वो कहते हैं कि और मासियत की तबान नफरत और इताद की तबान रगबत पैदा हो गई है। ये इब्तदाई हिस्सा था खत का, इसमें तीन बातें कही कि बा खुदा सख्त शर्मिंदा हूं, कुछ नहीं हूं, आजी की इंतहा है। फिर कह रहे हैं कि आपकी खिदमत से आए हुए 7 साल का अरसा हो गया है और इस 7 साल में 200 से कुछ ज्यादा तुलबा वो दीन पढ़ कर गए हैं और दीन की खिदमत कर रहे हैं और सुन्नत का अहिया कर रहे हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा फरमा रहे हैं। बस मैं इसी को अपना सरमाया समझता हूं, अगर ये खिदमत कबूल हो जावे तो यही शर्फ है, इससे ज्यादा कोई खिदमत में अपनी नहीं समझता कि मैंने शायद कोई की हो। आप आगे जाकर कहा कि आपकी आपके पास आए हुए यानी अरसा हो गया तो तबीयत ऐसी हो चुकी है कि तबीयत गुनाह की तरफ मायल नहीं होती और इताअत वो दीन तबीयत का हिस्सा बनती जा रही है। अब आप खुद कहें कि जो बंदा ये कहे कि कुछ नहीं हूं, जो कहे कि मेरे तुलबा वो सुन्नत की अहिया के अंदर जिंदा हैं, सुन्नत की अहिया के अंदर सरगर्म हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा कर रहे हैं और ये जो दीन की खिदमत है मैं से ही अपनी शहादत समझता हूं और गुनाह से तबन नफरत हो चुकी है और अल्लाह उसके रसूल की इताअत वो तबीयत का हिस्सा बनती जा रही है, क्या ऐसा शख्स वो कह सकता है कि मेरे और अल्लाह के दरमियान कोई फर्क नहीं। अब आखिर की जो तीन लाइनें हैं जनाब ने वो इस तरह बयान की कि जैसे यहूदी, झूठा हूं कुछ नहीं हूं, तेरा ही जिल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूं कुछ नहीं हूं और जो मैं हूं वो तू है, जो मैं हूं वो तू है और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है। जैसे यहूद के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मुकद्दस में बयान किया, वَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْبُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ। अब उसने इबारत ये पढ़ी, उसने कहा झूठा हूं कुछ नहीं हूं, तेरा ही दिल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूं कुछ नहीं हूं और जो मैं हूं वो तू है, जो मैं हूं वो तू है और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है। इसने ये इबारत पढ़ी है जैसे यहूद, वَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْبُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, जबानों को मोर के पढ़ते थे ताकि लोग ये समझें, لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, किताब का हिस्सा है, वमा हुआ मिनल किताब, हालांकि वो किताब का हिस्सा नहीं होता था। और फिर उस बात को यकूलून हुवा मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ मंसूब करते थे, अल्लाह कहता है वमा हुवा मिन इंदिल्लाह, हालांकि वो अल्लाह की तरफ से नहीं होता था। यकूलून अलल्लाहिल कादिर, जानबूझकर अल्लाह पर झूठ बोलते थे हालांकि वो जानते भी थे। तो इसने तीन कार्रवाइयां की इस इबारत में। नंबर एक, इसने पढ़ा जो मैं हूं वो तू है दो मरतबा, और जो मैं हूं वो तू है, जो मैं हूं वो तू है, हालांकि इबारत थी
जो मैं है वो तो है। इसने मैं को मैं बना दिया और तो को तू बना दिया। ये मैं क्या है? मैं और मैं, इसे कहते अना, नफ्स, अनानियत, गुरूर, तकब्बुर। ये मैं और मैं दोनों लिखने में एक ही तरह के हैं, जैसे शेर और शीर लिखने में एक ही तरह है, लेकिन पढ़ने में एक को शेर पढ़ेंगे दूसरे को शीर पढ़ेंगे। माना दोनों का अलग अलग है। शेर वो होता है कि अगर इंसान उसके सामने आए तो इंसान को चीर फाड़ के खा जाता है, और शीर वो होती है जिसे इंसान खाता है। तो माना और पढ़ने के अंदर दोनों अलग अलग है। तो मैं और मैं लिखने में एक ही तरह के हैं, लेकिन पढ़ने में क्या थे? अलग अलग थे। तो इबारत ये थी, जो मैं है वो तो है, इसने पढ़ी, जो मैं हूं वो तू है। तो इस मैं जो अनानियत है, इसके बारे में तो कुरान खुद कहता है, लकद इस्तकबरू फी अनफुसिहिम वअतौ उतुवन कबीरा। कुरान कह रहा है कि उन्होंने अपने नफ्स के अंदर तकब्बुर किया, वअतौ उतुवन कबीरा, हद इंसानियत से निकल गए। फिरौन ने क्या कहा था? अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा बड़ा रब हूं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब नमरूद से कहा ना, इज काल इब्राहिम रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत, तो क्या कहा नमरूद ने? अना उही व उमीद, मैं भी जिंदा करता हूं, मैं भी मारता हूं। तो ये मैं तकब्बुर जो है, इस तकब्बुर के बारे में गंगोई साहब रहमहुल्लाह तआला फरमा रहे हैं। कुरान कहता है कि वलहुल किबरिया फिस समावाति वल अर्ज, ये तकब्बुर किबरियाई ये तो अल्लाह के लिए है। और हदीस कुदसी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाती हैं कि अल किबरिया और इदाई वल अजमत व इजारी, ये किबरियाई ये अजमत ये तो मेरी चादर है। फमन नाज़अनी वाहिदम मिनहुमा, अगर कोई इन दोनों में से किसी एक में भी मुझसे झगड़ा करेगा, अलकैतुहु फी जहन्नम फला उबाली, उसे जहन्नम के अंदर डाल दूंगा और उसकी परवाह तक नहीं करूंगा। इस मैं नफ्स गुरूर तकब्बुर के बारे में हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला कह रहे हैं। शुअरा ने भी इसको अपने कलाम के अंदर जिक्र किया है। बुल्ले शाह रहिमहुल्लाह तआला क्या फरमाते हैं कि मक्के गियां गल मुकदी नाही, भावे सो सो जुमे पढ़ आइए, और गंगा गियां गल मुकदी नाही, भावे सो सो गोते खाइए, और गया गया गल मुकदी नाही, भावे सो सो पंद पढ़ाइए, बुल्ले शाह गल ता मुकदी जदू दिलो मैं मुकाइए। हज़रत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला इसी नफ्स के बारे में, मैं के बारे में, जो हर इंसान के अंदर पाई जाती है, उसी के बारे में कह रहे हैं कि जो मैं है वो तो है, इसको इसने पढ़ा, जो मैं हूं वो तू है। हज़रत गंगोई साहब ने क्या कहा? जो मैं है वो तो है, और मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क है। इसमें इसने इन अल्फाज का इजाफा किया, और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है, कि मैं और तू का फर्क करना, ये का फर्क करने के अल्फाज ना असल किताब में है, ना इस किताब के अंदर है, ना दूसरी किताबों में है। मैं इंशाअल्लाह तो उसकी वजाहत आगे चल के कर दूंगा। हज़रत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला का, जो मैं है वो तो है, और मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क है। क्या मतलब? यानी मैं किबर भी हो दिल में, और तू यानी तेरी जात भी हो, ये तो शिर्क हो गया ना। एक ही दिल में किबर भी पाया जाए, एक ही दिल में तेरी जात भी पाई जाए, ये तो शिर्क है। क्यों? कि अल्लाह तू कहता है मेरी मान, और मैं क्या कहती है? मेरी मान। इंसान के दिल में मैं होती है ना, और मैं नहीं जाता, मुझे उसने नहीं बुलाया, यार मेरी इतनी भी हैसियत नहीं है। इंसान रोजमर्रा जिंदगी में ये जुमले इस्तेमाल करता है, क्या मेरी इतनी हैसियत नहीं है? नहीं यार, मुझे तो गास नहीं जाता, मैं नहीं जाता। तो इस मैं के बारे में कह रहे हैं हज़रत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला कि ये जो मैं है, कि अल्लाह एक तरफ तू हो, तेरा हुक्म हो, और एक तरफ नफ्स ये कहे कि मैं हूं। अब तेरी जात का अदब तो यह है कि सारी तेरी ही मानी जाए, और मैं क्या कहती है नफ्स के कि चलो थोड़ी थोड़ी मेरी भी मान लो। अल्लाह तेरी भी माने और साथ थोड़ी थोड़ी नफ्स की भी माने, और मैं ये तो तेरे साथ शिर्क हो गया। तो ही तो यह है कि सारी तेरी बात मानी जाए और नफ्स की बात ना मानी जाए। तो कहा कि ये जो मैं है
और तू, ये खुद शिर्क दर शिर्क है। क्या मतलब? यानी मैं और तू को जमा करना ये शिर्क है। फिर इस पर आगे चलकर हजरत गंगूई साहब रहिमहुल्लाह तआला फरमाते हैं, अस्तगफिरुल्लाह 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 3 मरतबा का, यानी ऐसे शिर्क से मैं पनाह चाहता हूँ कि दिल में तकब्बुर भी हो और तू भी हो, ये दोनों जमा हो, तो मैं ऐसे शिर्क से अल्लाह पनाह चाहता हूँ, मैं अल्लाह पनाह चाहता हूँ, मैं अल्लाह पनाह चाहता हूँ, 3 मरतबा का। फिर आगे कहा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तेरी तौफीक के बगैर तो ना कोई नेकी कर सकता है और ना तेरी तौफीक के बगैर इंसान गुनाह से बच सकता है। और इसने क्या कार्रवाई डाली? इसने कार्रवाई ये डाली, इसने एक तो मैं को मैं बना दिया, दूसरी कार्रवाई ये डाली तो को तू बना दिया। और जो मैं हूं वो तू है, जो मैं हूं वो तू है। तीसरी कार्रवाई इसने डाली कि मैं और तू, इसके बाद का फर्क करना, इन अल्फाज का इजाफा किया अपनी वीडियो में भी और अपने पॉफलेट में भी, मैं और तू का फर्क करना, समझा, मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क है, इसने किया। और मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क दर शिर्क है, मैं और तू का फर्क करना, ये अल्फाज इजाफा कर दिए। फिर इसने कहा मैं और तू का फर्क करना खुद शिर्क है। फिर अपनी मतलब, अपनी मर्जी का मतलब निकाला कि गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे तेरे दरमियान कोई फर्क नहीं है, और इल्जाम ये देता है उलमा को कि उलमा ये हक बात नहीं बताते। हालांकि हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला की इबारत का मतलब ये था, जो मैं है वो तो है, यानी मैं और तू किबर, यानी मैं नफ्स, मैं यानी किबर और तू यानी अल्लाह, ये एक दिल के अंदर जमा हो जाए तो ये शिर्क है। अब इस माने के बाद भी कोई बंदा कह सकता है कि गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला ने ये कहा है कि मेरे तेरे दरमियान फर्क है ही नहीं, और मेरे तेरे दरमियान फर्क करना शिर्क है। अब गंगोई साहब रहिमहुल्लाह ताला की इबारत का मतलब बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि अल्लाह मैं यानी किबर और तू यानी तेरी जात, ये एक दिल के अंदर जमा हो जाए तो ये शिर्क दर शिर्क है। फिर इसने अपने क्लिप रिकॉर्ड करवाया, उसमें इसने कहा जी कि इंडिया के एक रिजवी साहब हैं, उन्होंने खयानत की इंतहा कर दी है, कि मेरे खिलाफ एक लेक्चर रिकॉर्ड करवाया, उसमें बेईमानी की इंतहा कर दी, और उसमें टुकड़े उठा उठा कर इस तरीके से चढ़ाते हैं कि ताकि कुछ और ही मतलब निकले। अभी एक फारूक रिजवी साहब हैं इंडिया के अंदर, उन्होंने मेरे खिलाफ एक लेक्चर रिकॉर्ड करवाया और बेईमानी की इंतहा कर दी उन्होंने, कि मैंने वालदैन मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान के कॉन्टेक्स्ट में हनफियों और सलफियों का रद्द किया। उन्होंने बीच में से क्लिप उठा के ये पब्लिक को बताने की कोशिश की कि ये शायद खुद जो है वो सलफियों वाला अकीदा रखता है ईमान वालदैन मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, या हनफियों वाला मुल्ला अली कारी वाला अकीदा रखता है। और उसने इसी किस्म की बीच में से जाली टुकड़े काट के तो चढ़ा के तो उसने मेरे खिलाफ एक हंगामा खड़ा कर दिया। खैर उसे मुझे फायदा ही हुआ, मुझे जब कोई ईमेल करता मैं कहता हूं मसला 98 मेरा पूरा सुन लो, ईमान अबी तालिब पे भी और ईमान वालदैन मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सही अहले सुन्नत का अकीदा क्या है वो मैंने बयान कर दिया। तो उसमें से भी वो टुकड़े टुकड़े उठा के ना तो इस तरीके से चढ़ाते हैं ताकि कोई कुछ और ही मतलब उससे कोई और रिजल्ट निकले। अब आप खुद ईमानदारी के साथ बतलाएं कि इल्जाम ये दूसरों को देता है कि मेरे टुकड़े काट काट के इस तरीके से चढ़ाते हैं ताकि कोई और ही मतलब निकले, तो क्या इसने बेईमानी की इंतहा नहीं की? मैं को मैं बना दिया, तो को तू बना दिया, और का फर्क करने के अल्फाज पे इसने इजाफा कर दिया। इसे बेईमानी नहीं कहते तो और किसे कहते हैं? क्या बेईमानी किसी के निकले होते हैं? तो ये तो यहूद भी करते थे, वइन्ना मिनहुम लफरीकन यलबून अलसिनतहुम बिलकिताब, वो जबान को मोड़ के पढ़ते थे ताकि लितखसबूहु मिनल किताब, ताकि लोग ये समझें ये किताब का हिस्सा है। वमा हुवा मिनल किताब, हालांकि वो किताब का हिस्सा नहीं होता था। वयकूलून हुवा मिन इंदिल्लाह, वो भी यही कहते थे ये अल्लाह की तरफ से है। जिसने कहा ये उलमा का अकीदा है कि मेरे तेरे दरमियान फर्क नहीं, तो वहां भी अल्लाह ने कहा वमा हुवा मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से नहीं था, और यहां भी ये उलमा का अकीदा नहीं है। और वयकूलून अलल्लाहिल कज़िब, और वो अल्लाह पर झूठ बांधते थे, इसने भी उलमा पर झूठ बांधा। वहुम यालमून, वो भी जानते थे, ये भी जानता है। कदम ब कदम
यहूद के नक्शे कदम पर, मिर्जा साहब कदम ब कदम यहूद के नक्शे कदम पर। फिर अपने ही क्लिप में इसने एक हदीस रिकॉर्ड करवाई। इसने कहा जी कि हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका बेहतरीन जमाना वो तीन जमाने, कौन सहाबा का, ताबीन का, तबा ताबीन का। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, जो तमाम दुनिया की हदीस की किताबों में मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतर जमाना मेरा है, उसके बाद उनका जो मुझे देखने वाले हैं यानी सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान, उसके बाद उनका जो उनको देखें, उसके बाद उनका जो उनको देखें यानी सहाबा ताबईन और तबा ताबईन। ये तीन कर्न, कर्न कहते हैं अरबी में जमाने को, ये तीन खैरुल कुरून है, तीन बेहतरीन जमाने हैं। इनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये सबसे बेहतरीन जमाने हैं, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसके बाद क्या होगा, वो हो गया हुआ है, झूठे लोग पैदा होंगे। नंबर एक। नंबर दो, अमानत में खयानत करने वाले लोग। तीसरा फरमाया कि झूठी गवाहियां देंगे वो लोग, झूठी गवाहियां देंगे। और चौथी चीज, ये मुझे समझ नहीं आती थी, अब समझ आई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चौथी चीज 300 साल के बाद यानी तीन कुरकन के बाद आएगी कि लोग मोटे होंगे और मोटापे को पसंद करेंगे। उसने कहा उसके बाद ऐसा होगा, और वो हो गया, क्या होगा? नंबर एक, उसने कहा झूठे लोग पैदा होंगे। तो भाई इससे बढ़कर झूठे लोग कौन से पैदा होंगे? जो उलमा की इबारतों को तोड़ मोड़ कर पढ़ते हैं, उनसे गलत मतलब अखज करते हैं, फिर वो गलत अकीदा उलमा की तरफ मनसूब करते हैं, इससे बात के झूठे लोग कौन से पैदा होंगे? फिर इसने कहा नंबर दो, ऐसे लोग पैदा होंगे जो इमानत में खयानत करेंगे। तो इससे बढ़कर खयानत करने वाला और कौन होगा? इसने उलमा की इबारत के अंदर अल्फाज को ऐड करके, मसलन नंबर 71 बी में भी अल्फाज ऐड किए और अपने पंफलेट के अंदर भी अल्फाज ऐड किए, फिर उससे गलत मतलब निकाल कर उलमा की तरफ मनसूब कर दिया। तो इससे बढ़कर इमानत में खयानत कौन सी होगी? इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयतुल मुनाफिकी सलासुन इजा हद्दस कज़बा व इजा वअद अखलफा व इजा तुमिन खाना। जब उसके पास इमानत रखवाई जाती है तो खयानत करता है, जब भी बोलता है झूठ बोलता है, इसने झूठ बोला है। उन्हीं की मतलब की कह रहा हूं, जुबान मेरी है बात उनकी, उन्हीं की महफिल संवारता हूं, चिराग मेरा है रात उनकी। अब मेरा एक चैलेंज है, जनाब भी चैलेंज देते हैं ना, मेरा भी एक चैलेंज है। अगर जो इबारत इसने पढ़ी है, जो मैं हूं वो तू है, और मैं और तू का फर्क करना, ये तीन अल्फाज उस किताब में से, फजाइल सिदकात में से मुझे दिखला दे, तो तीन काम करूंगा। नंबर एक, सारी जिंदगी इसके जूते सीधे करूंगा। नंबर दो, 1,000 रुपया इनाम भी दूंगा अपने रिज के हलाल में से। नंबर तीन, एलानिया तोबा और रुजू भी करूंगा, लेकिन शर्त यह है कि ये कुरान पर हाथ रखे, कुरान पर हाथ रखकर कहे जी कि का फर्क करने के अल्फाज किताब के अंदर हैं, और इस किताब का स्कैन ये लगा दे अपनी वीडियो में, हम इंशाल्लाह अपनी वीडियो में इसका स्कैन लगा देंगे। लेकिन रब्बे काबा की कसम खाकर कहता हूं कि ना ये स्कैन लगाएगा और ना ये रजू करेगा और ना इसका जवाब देगा। अगर कोई दलील है तो लेकर आओ, वरना यहूद की तरह कितमान हक ना करो। फतु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। आखिरी बात, एक एतराज बनता है इस इबारत पर, जो इसका भी हक था और आप लोगों का भी हक है, आपको भी वो एतराज करने का हक है और इसको भी था, लेकिन इसने भी नहीं किया, आपने भी नहीं किया, मैं करता हूं उस एतराज को। वो एतराज क्या है कि इसी किताब के सफा नंबर 558 पर जो है उसकी जगह हूं लिखा हुआ है, मैं के बाद जो मैं है होना चाहिए था उसकी जगह हूं लिखा हुआ है, बस एक हूं जो लफ्ज है, बस है की जगह हूं लिख दिया, और काफी अरसा तक इसको ठीक नहीं किया। यह एतराज बनता है कि हूं क्यों है और काफी अरसा तक इसको ठीक नहीं किया, ये दो बातें आपको पूछने का हक है, इसको नहीं। यह भी पूछे बेशक
और इसके साथ आप लोगों को भी पूछने का हक है। मैं अपने दुरुस्त के अंदर अक्सर कहा करता हूं कि भाई बात यह है कि मैं हकबात छुपाऊंगा नहीं, हकबात छुपाने का क्या फायदा, इंसान की कब्र में जाकर इंसान के अपने आमाल ही काफी हैं। तो ये एतराज इसने नहीं किया, लेकिन मैं करता हूं, इसका जवाब भी दूंगा। भाई ये हूं, ये किताबत की गलती है, और किताबत वालों से, कंपोजिंग वालों से अक्सर ऐसी गलतियां हो जाती हैं। इस पर मैं तीन मिसालें अर्ज करता हूं। ये मेरे सामने एक किताब है, किताब का नाम है शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया। ये किताब है, ये किताब छपी है मकतबा सल्फिया शीशमाल रोड लाहौर से, और इससे किताब की पहली मरतबा तबात हुई है 1961 जुलाई में, और दूसरी मरतबा इसकी तबात हुई है 1971 मई के अंदर। यानी गोया कि इसकी तबात को 46 साल का तवील अरसा हो चुका है। इसके तस्दीर में अबू तैयब मोहम्मद अताउल्ला हनीफ साहब हैं, उन्होंने 15 सफात की तस्दीर लिखी है, और उसकी उसके सफा नंबर 2 पर आयत देखिए, यरफअल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। हालांकि इस आयत में मिनकुम के अल्फाज भी थे, मिनकुम के अल्फाज उन्होंने नकल नहीं किए। अभी तक 46 साल का अरसा गुजरने के बाद भी ये आयत इसी तरह चलती आ रही है, यरफअल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। आज तक किसी ने इसको दुरुस्त नहीं किया इस किताब के अंदर, इसका भी हम स्कैन लगा देंगे। नंबर 2, इसी तरह किताब है तोहफा हनफिया है, तोहफा हनफिया का सामने वाला सफा तो शहीद हो चुका है, मैं ये साइड का सफा कर देता हूं ताकि पता चल जाए, इसका भी स्कैन लगा देंगे। इसके सफा नंबर 242 पर ये लिखा हुआ है, कान नास उम्मा, आगे अल्फाज उन्हें कही थे कान नास उम्मतम वाहिदा, इन्होंने लिख दिया है उखरिजत लिन्नास कान नास उम्मतन उखरिजत लिन्नास के अल्फाज कुरान में इस तरह नहीं है, आयत ऐसे कि कान नास उम्मतम वाहिदा। फिर इसी तरह इस किताब के सफा नंबर 248 पर एक आयत लिखी है कि या अहल अल इंजील, हालांकि आयत है कि वल यहकुम अहल अल इंजील ये आयत है, इन्होंने लिख दिया या अहल अल इंजील, ये दो गलतियां इस किताब के अंदर पाई जाती है। इसी तरह एक किताब है तारीख इब्न खुलदून, ये तारीख इब्न खुलदून उर्दू के अंदर, इसके दारुल इशाद पर उन्होंने इस किताब को शाया किया है, और इस किताब के सफा नंबर 71 पर एक आयत है लिखी है, मन फअला बिआलिहतिना इन्नहु लमिनल ज़ालिमीन, सूरह अंबिया की आयत नंबर 51। हालांकि आयत यह थी कि मन फअला हाजा बिआलिहतिना, इन्होंने हाजा के अल्फाज इसके अंदर नकल नहीं किए। इसी तरह सफा नंबर 72 पर इसी किताब के लिखा हुआ है, बल फअलहुम कबीरहुम, ये आयत थी सूरह अंबिया की आयत नंबर 63, इन्होंने लिख दिया है बल फअलहुम, हालांकि आयत थी बल फअलहु कबीरहुम, तो यहां भी इन्होंने कुरान करीम में गलती की है। लेकिन ये तीन हवाले मैंने आपके सामने पेश किए, लेकिन इसके बावजूद हम ये कहते हैं कि भाई एक मुसलमान जानबूझकर कुरान करीम को ना गलत लिख सकता है ना गलत पढ़ सकता है, किताबत की गलती है, कंपोजिंग की गलती है। इस किताब को तारीख में खुलदून को 2003 के अंदर इसकी तबात हुई, ये शाया हुई, आज तकरीबन 13-14 साल का अरसा हो चुका है, आज तक किसी ने इस गलती को दुरुस्त नहीं किया। मैं बेशुमार गलतियां से गिनवा सकता हूं, हदीस की किताब के अंदर गिनवा सकता हूं, इसी तरह बेशुमार और किताबें हैं मैं उनसे गिनवा सकता हूं जहां किताबत की गलती है, लेकिन किताबत की गलती को किताबत की गलती तस्लीम किया जाता है। हम उसमें जन रखते हैं कि मुसलमान जानबूझकर कुरान करीम को गलत ना लिख सकता है ना पढ़ सकता है, ये किताबत की गलती है, किसी का ध्यान नहीं गया, तो ध्यान न जाने की वजह से आज तक वो दुरुस्त नहीं हुई। मुसलमान जानबूझकर कुरान करीम को गलत नहीं पढ़ सकता, हालांकि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया की किताब को 46 साल और इस किताब को तारीख में खुलदून को तकरीबन उर्दू तबाह जो हुई है दारुल इशाद से, इसको तकरीबन 13-14 साल हो चुके हैं, तो उसने ध्यान रखना चाहिए। तो इसी तरह फजाइल सदकात के अंदर भी हूं ये किताबत की गलती है, फिर भी अगर ये तस्लीम नहीं करते, हट दर्मी करते हैं, तो फिर हम फक्की नहीं, मेरा दिल तो करते हैं माजून दी जाए, लेकिन हम कहते हैं कि एक मुसलमान को ऐसे अल्फाज ज़ेबा नहीं है। अब मैं तीन फिर गलतियां इसके लेक्चर में आपके सामने अर्ज करता हूं। अब एक लेक्चर इसने रिकॉर्ड करवाया मसला नंबर 71A, उसके
एक घंटा एक मिनट और 38 सेकंड पर सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 67 को जनाब ने 3 मरतबा गलत पढ़ा है। वकालू रब्बना इन्ना अतअना सादतना व कुबराना, ये वही ऐ रब हमारे, हमने तो दुनिया में अतात की थी अपने सादतमंद लोगों की, बड़े बड़े नूरानी चेहरे वालों की। कहते हैं बड़ा खूबसूरत चेहरा है, यहूदियों के भी चेहरे बड़े खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे भी एक बंदे ने अगले दिन मेरी वीडियो पे कमेंट्स किए हुए, वो है देवबंदी मकतब फिक्र से थे, तो मुझे कहने लगे जी आपके चेहरे पे नूरानियत ना होती तो मैं आपके लेक्चर भी ना देखता। मैंने कहा यार इस नूरानियत से ना धोखा खाओ, इससे नूरानी चेहरे हैं जो दुनिया को फ्रॉड की तरफ चला रहे हैं। हम चेहरों के ऊपर फैसला करते हैं ना, तो कहेंगे ऐ रब हमारे, हमने तो अतात की बड़े बड़े सादतमंद लोगों की, वो कुबराना और बड़े बड़ों की, इतने बड़े बड़े, ये वो है कुबराना कबीर बड़े बड़े। आई थी इन्ना अकाना सादतना व कुबराना, यानी बा पर जबर है। इसने 3 मरतबा आयत को पढ़ा और 3 मरतबा बा पर जज़्म पढ़ी है इसने, ये गलत पढ़ी है। नंबर 2, दूसरी मिसाल मसला नंबर 71 ए में 1 घंटा 3 मिनट और 17 सेकंड, इसने सूरह हामिम सजदा की आयत नंबर 29 है। وقال الذين كفروا ربنا ارنا الذين, वहां जाल पर जबर है, इसने पढ़ा है अरिन अल्लाह जीना, हम इंशाल्लाह क्लिप लगा देंगे, अरिन अल्लाह जीना इसने पढ़ा। यहां भी मामला खत्म नहीं हुआ, तीसरा मौका तो इससे भी खतरनाक आयत है, सूरह हामीम अस्सजदा आयत नंबर 29, रब्बना अरिन अल्लज़ीन अदल्लाना मिनल जिन्न वल इंस। यही लोग फिर जब दोजख में पहुंचेंगे कहेंगे ऐ अल्लाह एक दफा जरा हमें दिखा दे हमारे वो बुजुर्ग इंसानों में से भी और जिन्नों में से भी। ये वो जिन्नों की जमातें भी भेजते हैं ना, बाज़ लोग कहते नहीं फलां बुजुर्ग जो है वो जिन्नों की जमातें तबलीग में भेजते हैं। ऐ अल्लाह हमारे बुजुर्ग दिखा दे, नबी सल्लम ने कोई जमात नहीं भेजी, इवन आपको पता भी नहीं चला, कुरान में आया क्या है, नबी सल्लम फरमा दीजिए कि मुझ पर अल्लाह की तरफ से वही हुई है कि चंद जिन वहां से गुजर रहे थे, उन्होंने मेरा कलाम सुना, उन्होंने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम की दावत पेश करना शुरू कर दी। लेकिन आज हमारे बुजुर्ग जो हैं वो कुछ रायविंड में बैठे हुए वो कहते हैं कि बुजुर्गों की जमातें बेचते हैं जिन्नों की। तो ये जो भी बंदा कहता है ना फलां बंदे के कब्जे में जिन है, असल में जिन उसके कब्जे में नहीं होते, वो जिन्नों के कब्जे में होता है। हाँ बिल्कुल। तो ऐ रब हमारे, हमें दिखा दे हमारे बुजुर्ग जिन्नों में से भी और इंसानों में से भी जिन्होंने हमें दुनिया में गुमराह किया था। नजअल हुमा तहता अक्दामिना, ऐ अल्लाह हम उनको अपने पांव के नीचे रौंदेंगे इन बुजुर्गों को जिन्होंने हमारा बेड़ा गर्क किया था। और ये आप मुझे दिल से पूछें, मेरा तो दुनिया में दिल करता है कि जिन बुजुर्गों की वजह से मैं किताबों सुनने से दूर रहा, आज मेरे वाले हों तो मैं जूतियों से उनकी मरम्मत करूं। नंबर 3, इसी तरह एक मसला इसने रिकॉर्ड किया, मसला नंबर 72, उसके 49 मिनट और 40 सेकंड पर सूरह आल इमरान की आयत नंबर 64, उसको भी इसने गलत पढ़ा है। या अहलल किताब तालू इला कलमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, वो आयत थी कि या अहलल किताब तालू इला कलमतिन, लाम के नीचे ज़ेर थी, इसने पढ़ा कलमतिन, लाम पर इसने जबर पढ़ी है। ये 3 इसने, मैंने आपके सामने इसकी गलतियां पेश कर दी। अगर ये कहता है कि नहीं जी नहीं ये किताबत की गलती नहीं है, तो इसका ये जो लेक्चर है मस्ता नंबर 71 ए, ये 16 फरवरी बरोज हफ्ता 2013 में रिकॉर्ड करवाया गया, इसको भी तकरीबन 3 साल का अर्सा हो चुका है, तो आज तक इसने ये गलती दुरुस्त नहीं की। हम भी कह सकते हैं देखें जिसने कुरान करीम में जानबूझकर तहरीफ की है, लेकिन हम कहते हैं कि एक मुसलमान होने के नाते उसने ध्यान रखना चाहिए, मुसलमान जानबूझकर कुरान करीम को गलत नहीं पढ़ सकता। लिहाजा जिस तरह इससे सबकत लिसानी के अंदर गलती हो गई, इसी तरह हम भी कहते हैं कि फजाइल सदकात में कंपोजिंग की गलती है, और कंपोजिंग की गलती उसे गलती तस्लीम करके किसी पर फतवा नहीं लगाया जाता। हां यह दुरुस्त क्यों नहीं हुई, जब तक इसकी तरफ ध्यान नहीं था तो दुरुस्त नहीं हुई। यह फजाइल सदकात है पुराना एडिशन, इसके अंदर वो गलती पाई जाती है। असल यह खत जो था वो मकातीब रशीदिया का था, हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला की किताब है मकातीब रशीदिया, तो हजरत शेख ज़करिया साहब रहिमहुल्लाह तआला ने वहां से लिया है, यह असल किताब है। इस असल किताब के अंदर मैं है मैं हूं नहीं है, तो लिहाजा इसमें हूं है लेकिन इस किताब के अंदर मैं है लफ्ज का है, तो ये किताबत की गलती थी जो इसमें है। लेकिन इसमें जो नया एडिशन छपा उसमें इन्होंने
इस गलती को दुरुस्त कर दिया। अब फजाइल सदकात में ये जो दूसरा एडिशन है इसमें गलती दुरुस्त कर दी गई है। ये दोनों एडिशन मेरे पास हैं, असल किताब ही है। तो असल ये खत था मौलाना रशीद अहमद गंगोई साहब का, शेख ज़करिया साहब रहिमहुल्लाह तआला मकातिब रशीदिया से लिया। तो इसमें हूं की गलती है, मकातिब रशीदिया में वो दुरुस्त है, और फजाइल सदकात का जो नया एडिशन है उसमें भी वो गलती दुरुस्त कर दी गई है। लिहाजा फला एतराज अब एतराज वारद नहीं होना चाहिए। अब असल पहले एडिशन में इबारत थी मैं हूं वो तू है, असल क्या थी जो मैं हूं था। फिर असल किताब मकातिब रशीदिया में इबारत है जो मैं है वो तो है, और तीसरी में जो है की गलती थी वो दुरुस्त कर दी गई कि जो मैं है वो तो है। अब इसके बाद कोई इतराज बाकी नहीं रहता, ना कोई गुंजाइश बाकी रहती है। अब आखिरी चंद बातें, जनाब मिर्जा साहब के लिए गुंजाइश तो खत्म हो गई, अब मैं तीन बातें इन्हीं की जुबान में इनसे अर्ज करूंगा। पहली बात, इन्होंने अपने एक लेक्चर के अंदर कहा था कि शैतान भी हक बात कहे तो उसको तस्लीम कर लेना चाहिए, क्योंकि हक बात किसी की भी हो उसको मानना मेरे नबी की सुन्नत है। तीसरा उसूली जो कि हक बात कोई भी कहे उसकी तस्दीक करना यह हमारे प्रॉफिट की सुन्नत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चाहे वह बात करने वाला शैतान ही क्यों ना हो। शैतान से बड़ा तो टाइटल किसी को नहीं दिया जा सकता, ना मुझे ना किसी ऐसे दाई को जो हक बात लोगों तक पहुंचा रहा हूं। हमने हक बात आपके सामने रख दी, आप नबी की सुन्नत पर अमल करते हुए हक बात को तस्लीम करें और इससे रजू करें। नंबर दो, अपने लेक्चर के अंदर इन्होंने एक चैलेंज दिया था, मैं उनके अल्फाज आपको दोहरा देता हूं। मेरी तरफ से आजाना फखरिया नहीं आजाना चैलेंज है, तमाम उलमा को पांच जुमलों की शक्ल में अगर मैं कोई इल्मी खयानत करूं तो वो पॉइंट आउट करें, तो मैं इंशाल्लाह वीडियो पर एलानिया रजू करूंगा और तौबा भी रिकॉर्ड करवाऊंगा। ये इनके अल्फाज हैं। भाइयों, इन गुस्ताखाना इबारात के तहकीकी जायजे से पहले मेरी तरफ से ये आजाना फखरिया तौर पर नहीं आजाना चैलेंज है तमाम उलमा के लिए पांच जुमलों की शक्ल में कि अगर मैंने कोई इल्मी खयानत की हो तो वो पॉइंट आउट करें, मैं इंशाल्लाह वीडियो पर एलानिया रुजू करूंगा और तौबा भी अपनी रिकॉर्ड करवाऊंगा। फिर पांचवा क्लिप इन्होंने पांचवा पॉइंट इन्होंने ये बयान किया, ये भी चैलेंज देता हूं अगर किसी मकतबा फिक्र की किताब की कोई इबारत आउट ऑफ कंटेक्स्ट पेश करूं सियाक सबाक से हटाकर, इनके कहने का मतलब कुछ और था और मैंने जानबूझकर अपना लुकमा उसके मुंह में डाला हो तो मैं इलानिया तौबा और रुजू करने के लिए तैयार हूं। तो यहां इन्होंने कहा जी मैं आउट ऑफ कंटेक्स्ट कोई इबारत पेश करूं, उनके कहने का मतलब कुछ और था और मेरे कहने का मतलब कुछ और है, तो अगर ऐसी बात जाहिर हो जाए कोई मेरी इल्मी गलती जाहिर करे तो मैं इंशाल्लाह इलानिया रुजू करूंगा। पॉइंट नंबर फोर कि अगर वो किताब तो उसी मकतबे फिक्र की हो लेकिन उसमें वो इबारत ही मौजूद ना हो जो मैं बयान कर रहा हूं, तब भी मैं मुजरिम हूं, एलानिया तौबा करने के लिए और रुजू करने के लिए तैयार हूं। और पॉइंट नंबर फाइव, ये सबसे बढ़कर पॉइंट है जिससे ये उलमाए क्राइम और बुजुर्गाने बेदीन अपनी पब्लिक को धोखा देते हैं, ये भी मैं चैलेंज दे देता हूं, आजाना चैलेंज कि अगर मैं किसी मकबे फिक्र की किताब से कोई इबारत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश कर रहा हूं सियाको सबाक से हटाकर, उनका कहने का मतलब कुछ और था, मैंने जानबूझकर अपना लुकमा उस इबारत के मुंह में डाला हो तो मैं एलानिया तौबा करने और रुजू करने के लिए तैयार हूं। अब हमने इनकी इल्मी गलती जाहिर कर दी। एक तो उन्होंने सियाक सबाक से हटकर इबारत बयान की है, पूरा खत बयान नहीं किया। दूसरा, फिर उनके कहने का मतलब यह था कि मैं और तू, जो मैं है वो तो है यानी अना और नफ्स वो तो है, और मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क है। इन्होंने मैं को बिगाड़ कर मैं बना दिया, वो को बिगाड़ कर तू बना दिया, फिर दरमियान में का फर्क करना इन अल्फाज का इजाफा दिया, इजाफा करने के बाद जो उसका माना बनता था वो माना बिगाड़ दिया और अपना खुद साख्ता माना निकाल के वो हजरत गंगोई साहब रहिमहुल्लाह तआला की तरफ मंसूब कर दिया। तो अब हमने ये दूसरी बात इनके सामने रख दी, इनको चाहिए कि एलानिया रुजू करें। तीसरी बात, अगर फिर भी ये रुजू नहीं करते तो फिर इन्हीं का नंगा जुमला वो सुन ले। पंजाबी में एक मुहावरा है, कुत्ती चोरन रली है, सुना हुआ? कुत्ता किस लिए रखा जाता है? घर की हिफाजत के लिए।
दीन की हिफाजत किसका जिम्मा होता है? उलमा का। जब उलमा ही वही काम शुरू कर दें कि लोगों को गुमराह कुन बातें बताना शुरू कर दें, तो बाहर से क्या इस्लाम पे हमला होना है? कुत्ती चोरों ने रल जाए तो उसका तो इलाज ही कोई नहीं है। कहते जी कुत्ती चोरों ने रली हुई है, कुत्ता किसकी रखा जाता है हिफाजत के लिए? तो दीन की हिफाजत किसका जुम्मा है? उलमा का। अगर उलमा ही लोगों को गुमराह करने वाली बातें करेंगे तो बाहर से क्या हमला होगा? हम भी ये कहते हैं कि इस बात के खुल जाने के बाद अगर आप रुजू नहीं करते तो कुत्ती चोरा नाले पर रली होगी। यहूद नसारा क्या इस्लाम पर हमला करेंगे? ऐसे लोग ही उलमा का रूप धार के, पगड़ी पहन के और कुरान सुन्नत का नाम लेकर लोगों को गुमराह करने के लिए काफी। आखिरी बात, नसीहत आपके लिए भी और नसीहत इसके लिए भी। आखिरी बात यह है, कुरान कहता है फमन अज़लमु मिम्मन कज़ज़बा अल्लाह व कज़ज़बा बिस्सिद्क़ इज़ जाअ। जब किसी आदमी के पास हक बात आ जाए और हक बात आने के बाद भी वो उसको तस्लीम ना करे, उससे बढ़कर जालिम कोई नहीं हो सकता। अल्लाह से दुआ यह है कि हक के आ जाने के बाद हक बात को तस्लीम करने की तौफीक नसीब फरमाए और हमें जालिम बनने से बचाए और अपने ईमान की हिफाजत करने की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।